टेंसेस तो अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गए। आज एक छोटी सी वीडियो जो आर्टिकल है दी उस पर करने जा रहे हैं। आर्टिकल तो 3 है, दी, ए और एन, उसमें बाद में एक तफसील से वीडियो करेंगे। लेकिन आज हाउ टू प्रोनाउंस दी की प्रोनाउंसिएशन आवाज दो है। एक जब वावल के साथ आ जाए, यानी ए, ई, आई, ओ, ये अल्फाज जब किसी लफ्ज के इब्तिदा में हो तो वो आवाज उर्दू में दी, इंग्लिश में THEE, इस तरह का आवाज पैदा करता है। इस तरह देखो, जब वावल के वर्ड्स हो या ए हो, एप्पल, ए मीन्स एप्पल, एप्पल से पहले हम द लगाएंगे तो द इसको नहीं कहेंगे, दी एप्पल, दी की साउंड को लंबा करेंगे, शॉर्ट नहीं करेंगे, दी एप्पल। इस तरह देखो, दी एप्पल, ये हमें किसी ने नहीं सिखाया था और न आपको इससे पहले किसी ने सिखाया होगा। ये छोटी छोटी जो बातें हैं, लेकिन इसको अभी से अगर आप लोग ज़हन नशीन करेंगे तो अच्छा होगा। एलिफेंट, दी एलिफेंट, दी एलिफेंट, दी को बढ़ाओ, दी की साउंड को क्या करो, बढ़ाओ। दी एलिफेंट, आइसक्रीम, इसी तरह आवाज देता है, दिया करो ना, आइसक्रीम, दी आइसक्रीम। मतलब मेरे कहने का ये है कि वावल की आवाज अलिफ और एन, जो वर्ड ये आवाज दे तो द को दी हम पढ़ेंगे। अब मुझे ये बताए, एक लफ्ज के यू हम लेते हैं, यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी, इसके साथ हम क्या लगाएंगे, नो, यूनिवर्सिटी, यू वाई, आवाज ये वाई की आवाज पैदा करता है। ये वावल है लेकिन आवाज क्या पैदा करता है, वाई। मैंने आप लोगों को बताया कि अलिफ और एन की आवाज जब पैदा करता हो, वो अगर वावल न हो, कॉन्सिडेंट हो, तब भी आप लोगों ने इनके जो दी का आवाज है तो उसको बढ़ाना है। ये ठीक है, ये वावल है लेकिन आवाज वावल के नहीं देता, तो इससे पहले हम क्या लगाएंगे, द, THUH, द, शॉर्ट, ये दी है, दी, ये द है। उर्दू में इस तरह द यूनिवर्सिटी, द यूनिवर्सिटी या द यूरोपियन। यूरोप से पहले भी क्या आता है, ये आता है ना, लेकिन वो वाई की आवाज देता है।
समझ आ गई? द ऑरेंज, दी ऑरेंज। अब आते हैं कॉन्सोनेंट की साउंड, साउंड ऑफ द कॉन्सोनेंट किस तरह साउंड पैदा करता है। हॉर्न लफ्ज आ गया, कॉन्सोनेंट है, ये वर्ड कॉन्सोनेंट है। इसके अलावा ए ई आई ओ यू, इसके अलावा जो है ना सारे वर्ड जो है वो क्या है, कॉन्सोनेंट है। इससे पहले हम दी लगाएंगे तो दी की साउंड क्या होगी, दी, दी नहीं, द। बॉय से पहले हम क्या लगाएंगे, द बॉय। गर्ल के से पहले क्या लगाएंगे हम, कौन सा, दी या द, क्या लगाएंगे, दी। तो दी क्यों लगाएंगे गर्ल से पहले, ये कॉन्सोनेंट वर्ड्स है। ऑनेस्ट, दी का दी क्यों, द ऑनेस्ट, दी। ये एक जो है ना, ये साइलेंट है, ओ की आवाज ऑनेस्ट, तो दी हम प्रोनाउंस करेंगे, क्या प्रोनाउंस करेंगे, दी। बेटो कोई और बोले, और दी, और। अब बेटा ये एच है लेकिन प्रोनाउंस ये साइलेंट है, प्रोनाउंस ओ की आवाज प्रोनाउंस करता है। तो बेटा ये बात आप ज़हन नशीब कर ले, अगर वावल का वर्ड्स हो इधर, जिस तरह यूनिवर्सिटी हो गया, जिस तरह यूरोप हो गया, तो उसके साथ हम दी नहीं लगाएंगे, द लगाएंगे। अगर कॉन्सोनेंट वर्ड्स हो आगे लेकिन आवाज वावल का देता है, अलिफ, ए ई आई ओ यू, अलिफ और एन की आवाज देता है या, तो उसके साथ हम दी लगाएंगे, दी। तो ये छोटी सी जो वीडियो है इस पर मैंने क्या, ये बहुत आसान है लेकिन किसी ने आप लोगों को सिखाया नहीं था तो इसलिए आपको डिफिकल्ट लगेगी। बहुत आसान है, इसको आप लिखे और ज़हन नशीन कर लेते हैं।